हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए लहसुन से बनने वाली एक ऐसी रेमेडी जो आपको सर्दी में होने वाली बीमारियों से काफ़ी राहत देगी। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 300 ग्राम लहसुन ले लिया है। तो लहसुन के छिलके हम कुछ इस तरह से उतार लेंगे, ये देखिए। इसी तरह से हम बाकी के लहसुन भी साफ कर तैयार कर लेंगे। छिलके को आसानी से उतारने के लिए आप चाकू की सहायता से लहसुन का छिलका इस तरह से उतार सकते हैं। लहसुन से बनने वाली ये रेमेडी आपको खांसी जुकाम और सर्दी से राहत दिलाएगी। ये बहुत ही इफेक्टिव सी रेमेडी है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, बहुत ही आसानी से हमने लहसुन का छिलका उतार कर लहसुन को साफ कर लिया है। कुछ लहसुन हमने पहले से ही छील कर तैयार कर लिए थे, ये देखिए। बाकी के बचे लहसुन चलिए फटाफट से छील कर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, लहसुन भी हमने छील कर तैयार कर लिया है। हमारे सारे लहसुन तैयार हो चुके हैं। तो चलिए इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। हमने गैस ऑन कर लिया है। एक जाली स्टैंड रखेंगे गैस पर और चिमटे से एक एक लहसुन हम जाली स्टैंड पर रखेंगे। गैस की फ्लेम लो कर देते हैं। लो फ्लेम पर ही हम इस रेमेडी को तैयार करेंगे। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे तो लहसुन जल सकता है। तो एक एक करके लहसुन हम जाली स्टैंड पर रखेंगे। लहसुन को उलटते पलटते हुए हमें अच्छे से सेक लेना है। ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। ये आपको सर्दी और खांसी से राहत दिलाएगी। बच्चे बड़े सभी के लिए इस रेमेडी को आप यूज़ कर सकते हैं। लहसुन को पलटते रहेंगे। ये देखिए, लहसुन हमारा भुन चुका है। अब जो लहसुन तैयार हो चुका है उसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। एक एक करके जो भी लहसुन तैयार होगा उसको हम प्लेट में निकालते रहेंगे। इसी तरह से बाकी के सारे लहसुन भी हम सेक कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, सारे लहसुन हमारे सिक चुके हैं। लहसुन हमारे लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता है, हमारी हार्ट हेल्थ के लिए, कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए। लहसुन को आप किसी न किसी रूप में अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। लहसुन आपको हेल्दी रखने में काफ़ी मदद करता है। ये वेट लूज में भी हेल्पफुल होता है और सर्दी खांसी से तो बचाता ही है। तो इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, हमने सारा लहसुन भून कर तैयार कर लिया है। गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं और ये लहसुन हम प्लेट में निकाल लेंगे। लहसुन को हम ठंडा कर लेंगे। ये देखिए, लहसुन ठंडा हो चुका है। अब हम इसको छील कर तैयार करेंगे। ये रेमेडी आप बच्चों और बड़ों सभी के लिए यूज़ कर सकते हैं। एक एक करके हम लहसुन की कलियां निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम लहसुन की कलियां निकाल कर अलग कर लेंगे। बाकी का लहसुन भी हम इसी तरह से छील लेंगे।
अगर आपको लगे कि लहसुन कच्चा है तो आप ऊपर की कलियां उतार कर अंदर वाला लहसुन फिर से सेक सकते हैं। इसको आप अच्छे से भून कर तैयार करें। इसी तरह से हम अपना सारा लहसुन छील कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए लहसुन हमने छील कर तैयार कर लिया है। तो आप इस तरह से लहसुन को शहद में डिप करेंगे और 7 से 8 कली आप सुबह से शाम खा सकते हैं। अगर बच्चों को खांसी है तो आप 2 से 3 कली बच्चों को भी दे सकते हैं सुबह और शाम। इसी तरह से शहद में डिप करेंगे और बच्चों को खिला देंगे। तो इस तरह से डिप करके आप लहसुन को खा सकते हैं। आपको सर्दी से भी बचाएगा और आपको खांसी जुकाम से भी बचाएगा। ये रेमेडी बच्चों और बड़ों सभी के लिए इफेक्टिव है। अगर आपको रहती है सूखी खांसी तो हम क्या करेंगे, इस लहसुन को हम शहद में डिप कर देंगे और इसमें हम आधा छोटे चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। काली मिर्च का पाउडर लहसुन और शहद की क्वांटिटी के हिसाब से ही ऐड करें। इन सबको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अगर आपको सूखी खांसी होती है तो इस तरह से आप शहद, लहसुन और काली मिर्च का पाउडर मिक्स करके एक शीशे के डब्बे में भर कर रख सकते हैं। इसको जब आपको खांसी हो तब आप इसको 1 से 2 चम्मच खा सकते हैं। 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम। इस तरह से आप इस रेमेडी को तैयार करके एक शीशे के डब्बे में भर कर रख सकते हैं। ये 2 से 3 महीने तक खराब नहीं होगी। आप इसको सुबह शाम 1-1 चम्मच ले सकते हैं। जब आपको सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो तो आप इसमें काली मिर्च का पाउडर ना ऐड करें। ये रेमेडी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें आने वाली ऐसी ही अमेजिंग सी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। कमेंट करके ज़रूर बताएं ये रेमेडी आपको कैसी लगी।